जो चोर गाड़ी चोरी करके ले जा रहे हैं, आज उनका पापड़ बनेगा। देखते हैं कौन सी गाड़ी चोरी की है। लगता है ये चोरी की है, लेकिन ये देखने से पहले। बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो सच में एग्जाम में पास होना चाहता है, मैं पास करवा दूंगी, लेकिन तुम्हें मेरा एक काम करना होगा। इस वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और 5 अच्छे दोस्तों के साथ शेयर करो। और बेटा, जाते जाते कमेंट बॉक्स में सरस्वती माँ जरूर लिखना। और इसका तो पापड़ बन गया।